बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने दुरूद शरीफ नहीं पढ़ा तो आप पढ़ लीजिए। तो हम बात करते हैं एसीकॉन सिरप के बारे में, जिसका फार्मूला है फमोटाडीन। पहले हम बात करेंगे ये किस चीज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है, फिर हम बात करेंगे कितनी मकदार में इस्तेमाल करना चाहिए, और आखिर में हम बात करेंगे कि इसके साइड इफ़ेक्ट्स कौन कौन से हैं। वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। पहले हम बात करते हैं किस चीज़ के लिए इस्तेमाल होता है। गैस, कब्ज़, बदहज़मी, खट्टे डकार आना, सांस में तकलीफ़ होना, ज़्यादा खाना पीना, हज़म ना होना, इस चीज़ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद सिरप है। अब हम बात करते हैं इसकी कितनी डोज़ कितनी उम्र में इस्तेमाल करनी चाहिए। 20 साल से बड़ों के लिए 2-2 चम्मच 3 टाइम खाना खाने से 20-25 मिनट पहले। छोटी उम्र के बच्चों के लिए 1-1 चम्मच खाना खाने से 20-25 मिनट पहले, सुबह दोपहर शाम 3 टाइम। अब हम बात करते हैं इसके ज़्यादा डोज इस्तेमाल करने से इसके नुकसानात कौन कौन से होते हैं। वैसे तो मार्केट में बहुत से ऐसे सिरप हैं जिनके साइड इफ़ेक्ट्स बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन ये सिरप कंपनी से रजिस्टर्ड शुदा है। इसका साइड इफ़ेक्ट बहुत कम होता है। इसके ज़्यादा डोज इस्तेमाल करने से अमूमन मोशंस लग जाते हैं। इसके अलावा कुछ ख़ास साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। इसमें मौजूद फमोटाडीन इंसानी स्टोमच को, मैदे को ठंडक पहुंचाता है, खाना पीना जल्दी हज़म करता है, पेट दर्द, हल्की उल्टी आना, दिल ख़राब होना, खट्टे डकार आना, इन सब के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है फमोटाडीन सिरप।